नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे आरजी सपोर्ट बॉय यूट्यूब चैनल में। फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में आप लोगों के लिए रिंगटोन एप्लीकेशन लेके आ गया हूं, जो कि बहुत ही अच्छा है। और इसका डाउनलोड लिंक मैंने अपने वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है, तो वहीं से आप इस एप्लीकेशन को डाउनलोड करने के बाद ओपन कर लेना। जैसे आप इस एप्लीकेशन को डाउनलोड करने के बाद ओपन करोगे तो ऐप कुछ इस तरीके से ओपन हो जाएगा। और यहाँ पर आपको क्या क्या मिलेगा, यहाँ पे वॉलपेपर, वीडियो वॉलपेपर, रिंगटोन, नोटिफिकेशन साउंड, ये सब मिल जाता है। तो यहाँ पर हम रिंगटोन्स के अंदर आएंगे और रिंगटोन्स के अंदर आने के बाद यहाँ पर आपको देखने के लिए मिल जाएगा जो रिंगटोन्स होंगे। और यहाँ पर आपको ये भी देखने के लिए मिल जाएगा कि इस रिंगटोन को कितने लोगों ने सेट किया है। जैसे महादेव रिंगटोन को देख सकते हो 140,000 लोगों ने सेट किया है। और उसके बाद इसी तरीके से आप कैटेगरी के ऊपर क्लिक करोगे तो यहाँ पर कैटेगरी में भी आपको देखने के लिए मिल जाएगा, अलग अलग कैटेगरी का भी आप यहाँ पे देख सकते हो। फॉर एग्जांपल यहाँ पर अगर आपको बॉलीवुड का चाहिए तो मैं बॉलीवुड के ऊपर क्लिक कर देता हूँ और यहाँ पे जो लेटेस्ट रिंगटोन होंगे वो आपको यहाँ पर मिल जाएगी, ठीक है। और उसके बाद यहाँ पर आप देख सकते हो बोले जो कोयल, इस तरीके से यहाँ पर ये रिंगटोन का नाम है। और यहाँ से आप इन सभी को प्ले करके देख सकते हो। अभी मैं आपको सुना नहीं सकता हूँ, इसका साउंड मैंने बंद कर लिया क्योंकि मुझे कॉपीराइट इशू ना आ जाए, ठीक है। तो अभी ये मैं आपको सुना नहीं सकता हूँ, बाकी आप यहाँ पर आकर के सुनोगे तो आपको बहुत ही पसंद आएंगी, क्योंकि मैंने इसे पर्सनली यूज किया है और इसी एप्लीकेशन का मैंने रिंगटोन भी सेट किया हुआ है। तो अभी मान लीजिए जैसे ये वाला रिंगटोन अगर आपको ये पसंद आता है तो इसके ऊपर आपको क्लिक करना है। और इस रिंगटोन को अगर आपको सेट करना है तो कैसे करना है, तो यहाँ पर एक डाउनलोड का ऑप्शन मिलता है, यहाँ पर आपको इसके ऊपर क्लिक कर देना है। और यहाँ पर क्लिक करोगे तो यहाँ पर सबसे ऊपर एक ऑप्शन मिलता है सेट रिंगटोन का, सेट नोटिफिकेशन, सेट अलार्म साउंड, सेट कॉन्टैक्ट रिंगटोन और सेव टू मीडिया फोल्डर, ठीक है, जिससे कि आप डाउनलोड कर सकते हो, अपने फोल्डर में सेव कर सकते हो। तो यहाँ पर ये वाला जो ऑप्शन है सेट कॉन्टैक्ट रिंगटोन, ये मुझे काफ़ी पसंद आया है। इससे क्या होता है कि हम अलग अलग नंबरों पर अलग अलग रिंगटोन लगा सकते हैं। फॉर एग्जांपल आपका एक भाई है और आपकी गर्लफ्रेंड है, तो अगर आपके भाई का कॉल आता है फिर आपकी गर्लफ्रेंड का फोन आता है तो ऐसे में सभी पे एक ही रिंगटोन लगा होता है, तो आपको पता नहीं चलता कि आपके भाई का आ रहा है या फिर गर्लफ्रेंड का आ रहा है। तो ऐसे में आप अपनी गर्लफ्रेंड पे दूसरा रिंगटोन सेट कर सकते हो और अपने भाई के जो नंबर है उस पर दूसरा कर सकते हो, ताकि आपको पता चल जाए कि किसका फोन आ रहा है, ठीक है। और उसके बाद सेट अलार्म साउंड और सेट नोटिफिकेशन और इसके बाद सेट रिंगटोन। तो यहाँ पे जो सेट रिंगटोन है इस पर क्या होगा कि सभी नंबरों पर एक ही रिंगटोन बजेगी। अगर आपको सभी पे लगाना तो आपको यहाँ पर इसके ऊपर क्लिक कर देना है। इसके ऊपर जैसे आप क्लिक करोगे उसके बाद ये सेट हो चुका है मेरा अपडेट। यहाँ पर आप देखते हो रिंगटोन अपडेटर लिख के आ रहा है, लेकिन आप जब इस पर पहली बार आओगे तो आपसे एक परमिशन मांगेगा। जब आप इसके ऊपर क्लिक करोगे तो आपके पास एक पॉपअप दूसरा खुलेगा और यहाँ पर साइड में एक ओपन करने का ऑप्शन मिलेगा, उस पर आप क्लिक करोगे तो ओपन हो जाएगा। उसके बाद फिर यहाँ पर आप आकर के इसे सेट कर पाओगे इजीली। सो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में इतना ही। आई होप आप लोगों को ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको वीडियो पसंद आया है तो प्लीज यार इस वीडियो को लाइक करके हमारे इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। और अगर आपको ये वीडियो इस वीडियो में कुछ भी अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करके ही जाना। और अगर आपको कुछ और पूछना तो आप कमेंट बॉक्स में हमसे पूछ सकते हो या फिर मुझे व्हाट्सएप पर भी मैसेज कर सकते हो।